Assalamu alaikum dear students. In this video we will discuss the political science paper 2 2021 or section A mein hamara first question hai, under the unitary state system how does the local government system work in the UK? Okay, unitary riyasti jo nizam hai iske tehat bartane mein maqami hukumat ka nizam kaise kaam karta hai. Local government system in the UK under the unitary system operates under a unitary system, a state system, meaning that a central government holds supreme power. However, certain powers are delegated to local governments for more efficient governance. برطانیہ کا جو یونٹ ریاستی نظام ہے یعنی یہ اس کے اندر بات کرتا ہے جس کا مطلب ہے کہ جو مرکزی حکومت ہے اس کے پاس جو ہے وہ زیادہ اختیار موجود ہوتا ہے اور کچھ اختیارات مقامی حکومتوں کو بھی دیے جاتے ہیں تاکہ انتظامی امور کو وہ زیادہ مؤثر انداز میں چلا سکیں. تو ہم اس کے ماڈل کو دیکھیں گے جس کے تحت حکومت کا نظام چلتا ہے لوکل گورنمنٹس کا یو کے اندر. سینٹرلائزڈ اتھارٹی ود ڈیولیوشن, تو مرکزی اختیار اور اختیارات کی جو تفویض ہے برطانیہ میں مرکزی حکومت کے پاس جو اختیار ہوتا ہے وہ حتمی ہوتا ہے, اور لیکن یہ کچھ جو اختیارات ہیں اس میں مقامی حکومتوں کو بھی دیے جاتے ہیں, اور اختیارات کی جو تفویض ہے وہ مقامی امور کا انتظام علاقائی سطح کے اوپر کرنے کی اجازت دیتی ہے. Devolved powers local governments in the UK handle issues such as education, transport, housing and planning and local planning. تو یہ جو ہے جو یو کے کا مقامی حکومت کا نظام ہے وہ اس کے یعنی فنکشن ہے ایجوکیشن یعنی تعلیم دینا, ٹرانسپورٹ کے نظام کو بہتر بنانا, اور جو لوگ ہیں ان کے لیے رہائش کا بہتر انتظام کرنا, اور لوکل پلاننگ یہ لوکل گورنمنٹس کے جو ہے وہ یہ رسپانسبلٹیز کے اندر شامل ہے. اور یہ جو پاورز ہیں وہ ڈفرینٹ ریجنز کے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتے ہیں, مین کہ یہ اختیارات مختلف علاقوں کے لحاظ سے مختلف ہو سکتے ہیں. فار ایگزامپل اسکاٹ لینڈ ہے, ویلز ہے, اور اسی طرح سے شمالی آئر لینڈ ہے, تو ان کے پاس انگلینڈ میں اضافی اختیارات موجود ہوتے ہیں. اور سٹرکچر جو ہوتا ہے لوکل گورنمنٹ کا یعنی مقامی حکومت کی ساخت کس طرح کی ہوتی ہے, تو برطانیہ کے اندر جو مقامی حکومت ہے اس کا نظام دو اہم یعنی کہ ٹائپس کے اندر ہے اس کو منظم کیا ہوا ہے, ایک سنگل ٹائر اور دوسرا ٹو ٹائر سسٹم کے اندر, یعنی ایک سطح اور دو سطح نظام کے اندر. جو سنگل ٹائر سسٹم ہے وہ ایسی جگہ پر جہاں ایک سطحی نظام موجود ہے مثلاً کے لارجر سٹیز, اور ایک مقام اتھارٹی جو ہے وہ تمام مقامی حکومتوں کے کام کی ذمہ داری ہوتی ہے, اور مقامی جو یکجہتی اتھارٹیز ہیں اور میٹروپولیٹن ہیں اس کے اندر کمیونٹیز شامل ہوتی ہیں. اور ٹو ٹائر سسٹم ہے, ٹو ٹائر یعنی کہ سسٹم جو دو سطح نظام ہے, تو کچھ علاقوں کے اندر جو مقامی حکومت ہے وہ دو سطحوں کے اندر تقسیم ہوتی ہے, ایک جو ہے وہ کاؤنٹی کونسلز ہے یعنی جس کے اندر جن کی ذمہ داری جو ہے وہ زیادہ بڑے سطح کے اوپر خدمات جیسے نقل و حمل ہے, ٹرانسپورٹ ہے یعنی وہ سوشل سروسز کے اندر ہوتی ہے, اور دوسرے نمبر پر ڈسٹرکٹ کونسل یعنی ضلعی کونسل جو زیادہ مقامی خدمات جس طرح سے رہائش ہے اور مقامی منصوبہ بندی ہے اس کا خیال رکھتی ہے. اب لوکل کونسل رولز اور رسپانسبلٹیز کیا ہیں, مقامی کونسل کا کردار کیا ہے اور اس کی ذمہ داری کیا ہے؟ تو مقامی کونسل جو ہیں وہ مرکزی حکومت کی پالیسیوں کو نافذ کرنے کی ذمہ دار ہیں, لیکن ان کے پاس خدمات کو مقامی ضروریات کے مطابق جو ہے وہ منظم کرنے کی آزادی بھی ہوتی ہے. اور جو کونسل سروسز ہیں, کونسل سروسز پرووائڈ کی سروسز لائک ویسٹ کلیکشن, پبلک ہیلتھ, سوشل کیئر اینڈ لائبریریز, ریکریشن فیکلٹیز, یہ کونسل سروسز کی ذمہ داریوں کے اندر آتا ہے, یعنی کچرے کو جمع کرنا, پھر عوامی صحت کا خیال رکھنا, سماجی لحاظ سے دیکھ بھال کرنا, لائبریریز بنانا, تفریحی سہولیات دینا, یہ جو ہے وہ کونسل سروسز کے رسپانسبلٹیز ہیں. اور اس کے بعد الیکٹڈ ریپریزنٹیشن یعنی جو منتخب نمائندگی ہے, تو نمائندگی جو ہے وہ مقامی کونسلین جیسے منتخب نمائندوں جنہیں کونسلرز بھی کہا جاتا ہے, سو ہو آر الیکٹڈ بائی دا لوکل پاپولیشن, ان کو جو ہے وہ مقامی آبادی کے ذریعے منتخب کیا جاتا ہے, اور یہ کونسلرز ان فیصلوں کے لیے جواب دہ ہوتے ہیں اور ان کے مقامی علاقوں کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں. اب ان لوکل گورنمنٹس جو ہے وہ یہ اس کے اندر انتخابات کس طرح سے ہوتے ہیں, کونسلرز کو جو ہے وہ مقامی انتخابات کے ذریعے منتخب کیا جاتا ہے یعنی ہر چار سال کے بعد یہ منعقد ہوتے ہیں, اور یہ یقینی بناتے ہیں کہ جو مقامی حکومت ہے وہ مقامی کمیونٹی کی جو ضروریات ہیں اور ترجیحات ہیں ان کی یہ عکاسی کرتی ہے, ان کو ریفلیکٹ کرتی ہے. اور فنڈنگ جو ان کو پرووائڈ کی جاتی ہے مین کے لوکل گورنمنٹ کو یو کے کی, وہ پرووائڈ کی جاتی ہے تھرو اے کمبینیشن آف دا سینٹرل گورنمنٹ گرانٹس, لوکل ٹیکسز اس کے اندر شامل ہوتے ہیں, اور بزنس ٹیکسز بھی اس کے اندر شامل ہوتے ہیں. یعنی یہ تھری میتھڈ ہیں جن کے ذریعے جو ہے وہ فنڈنگ ان کو پرووائڈ کی جاتی ہے یعنی برطانیہ کی مقامی حکومتوں کو تاکہ وہ اپنی ذمہ داریوں کو بہتر طریقے سے پورا کر سکیں. مقامی ٹیکس ہے جس طرح سے کونسل ٹیکس ہے,
और फंडिंग काउंसलर के जरिए जो फ्राहम करदा महकमे खिदमात है उनकी हमायत की जाती है। तो यूके के जो यूनिटरी सिस्टम है उस यानी रियासती निज़ाम में मकामी हुकूमतें इलाकाई मखसूस खिदमात और पॉलिसी के इंतजाम में अहम किरदार अदा करती हैं। सो वेल द सेंट्रल गवर्नमेंट मेंटेन्स अल्टीमेट कंट्रोल डिवोल्यूशन अलाउज लोकल अथॉरिटीज टू एड्रेस लोकल नीड्स इफेक्टिवली थ्रू इलेक्टेड काउंसिल। यानी इख्तियारात की जो तफवीज है वो मकामी अथॉरिटी को मुसर अंदाज में मकामी जरूरियात को पूरा करने की इजाज़त देती है। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है हाउ डज द सिस्टम ऑफ द चेक्स एंड बैलेंस वर्क्स इन द यूएस पॉलिटिकल सिस्टम एक्सप्लेन विद एग्जांपल्स। चेक एंड बैलेंस का सिस्टम किस तरह से यूएस पॉलिटिकल सिस्टम में वर्क करते हैं इसको एग्जांपल के साथ बताना है। तो एक सियासी निज़ाम में जो चेक एंड बैलेंस का निज़ाम है अमरीकी सियासी निज़ाम में तो अमरीका की हुकूमत का ये बुनियादी असूल है उसका फंडामेंटल प्रिंसिपल है। और ये जो निज़ाम है ये इस बात को यकीनी बनाता है कि कोई भी एक ब्रांच दूसरी ब्रांच से ज़्यादा ताकतवर ना हो और अमरीकी हुकूमत तीन ब्रांचेस के अंदर डिवाइड है उसके अंदर आता है लेजिस्लेटिव एग्जीक्यूटिव और जुडिशल यानी कि इसमें कानून साजी है इंतजामिया है अदलिया है और हर एक ब्रांच की अपनी जिम्मेदारी है और हर एक ब्रांच के अपने इख्तियारात हैं तो हर एक के पास के जो है दूसरों की ताकतों को महदूद करने की सलाहियत है। तो थ्री ब्रांचेस हैं जहाँ पर गवर्नमेंट की लेजिस्लेटिव ब्रांच इसका रोल क्या होता है इसका रोल होता है कानून बनाना। उसके बाद इसके जो कंपोनेंट्स होते हैं वो है कांग्रेस जो कि दो हिस्सों में तकसीम है और उसके बाद हाउस ऑफ द रिप्रेजेंटेटिव यानी हमारे नुमाइंदगान अरकिन हर रियासत की आबादी के लिहाज से मुंतखब होते हैं और उसके बाद है सेनेट सेनेट यानी हर रियासत के पास दो सेनेटर्स होते हैं चाहे आबादी के साथ भी हो। उसके बाद एग्जेक्टिव ब्रांच का रोल क्या होता है ये शाह कवानीन को नाफिज करती है और इसके कंपोनेंट्स हैं यानी सदर नायब सदर और काबीना कैबिनेट। उसके बाद जो तीसरी ब्रांच है वो है जुडिशल ब्रांच यानी अदलिया की शाख ये शाख कानून की तशरीह करती है कानून को इंटरप्रेट करती है और उसके कंपोनेंट्स हैं कोर्ट सिस्टम जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट शामिल है। सो हाउ चेक्स एंड बैलेंस वर्क्स लेजिस्लेटिव चेक्स ऑन द एग्जीक्यूटिव किस तरह से जो चेक एंड बैलेंस का निज़ाम काम करता है। तो कानून साजी की शाख के इंतजामी शाख पर चेक वेटो को ख़त्म करना वीटो को ख़त्म करना अगर सदर किसी कानून के ऊपर वीटो लगाता है तो जो कांग्रेस है उसे दोनों ऐवानों में दो तकसीरत के वोट से वो ख़त्म कर सकती है। और इस तरह से जो है इम्पीचमेंट है यानी कांग्रेस सदर के खिलाफ मिसकंडक्ट की सूरत में जो है वो इम्पीचमेंट कर सकती है ऐवान नुमाइंदगान इल्ज़ाम लगा सकती है और सेनेट मुकदमा चला सकती है। उसके बाद है एग्जीक्यूटिव चेक्स ऑन द लेजिस्लेटिव वेटो पावर एंड कॉलिंग स्पेशल सेशंस। तो जो खसूसी इजलास तलब किया जाता है इसमें और इसके अलावा जो है वो सदर जो है वो इमरजेंसी के दौरान कांग्रेस को खसूसी इजलास कांग्रेस का जो है वो तलब कर सकता है और इस तरह से जो वेटो पावर है वो सदर किसी यानी बिल के ऊपर जो है वो यानी कि दस्तखत करने से इनकार कर सकता है उसे कांग्रेस को जो है वापस भेज कर वीटो की वजूहत बता सकता है। उसके बाद जो है वो जुडिशल चेक्स है ऑन द लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव के ऊपर अदलिया की कानून साजी इंतजामी ब्रांचेस के ऊपर चेक है जिसमें जुडिशल रिव्यू है मीन के अदालती जायजा। तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो कानून साजी की ब्रांच की तरफ से जो मंजूर करदा कवानीन होते हैं या सदर की तरफ से किए जाने वाले इकदाम होते हैं तो गैर आइनी उनको करार दे सकती है और जिसे उन्हें मौसर तौर पर ख़त्म भी किया जा सकता है। और उसके बाद लाइफ टाइम जो अपॉइंटमेंट्स है यानी जो अमूमी तकर्री हैं जिसके अंदर फेडरल जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट इसके अंदर सुप्रीम कोर्ट के जजेस शामिल हैं और ये यानी लाइफ सर्व फॉर लाइफ यानी पूरी उम्र के लिए ये सर्व कर सकते हैं जब तक वो इस्तीफा ना दे दें। तो फिर जिससे इन्हें सियासी दबाव से आज़ाद जो है फैसला करने की इजाज़त भी मिलती है। और एग्जाम्पल्स ऑफ द चेक्स एंड बैलेंस इन एक्शन एग्जाम्पल्स वन है प्रेसिडेंशियल वेटो सदर का वेटो। तो 2015 में सदर ओबामा ने नेशनल डिफेंस जो है अथॉरिटाइजेशन एक्ट के ऊपर वेटो लगा दिया और कांग्रेस ने वेटो ख़त्म करने की फिर कोशिश की है लेकिन दो तकसीरत हासिल करने में नाकाम रही जो ताकत का तवाज़ुन ज़ाहिर करती है। और एग्जाम्पल टू है सुप्रीम कोर्ट केसेस यानी मारबरी जो बामुकाबला था मेडिसन 1803 में सुप्रीम कोर्ट ने अदालती जायजा के असूल का को कायम किया और ये असर्टिंग करते हुए कि इसकी ताकत जो है वो कानून को गैर आइनी करार दे जो आइन के साथ मुतसादिम हो। सो दिस केस स्ट्रेंथन्स द जुडिशियल रोल इन चेकिंग द पावर्स ऑफ अदर ब्रांचेस। इस मामले ने अदलिया के किरदार को मजबूत किया जो दूसरी ब्रांचेस की ताकत को चेक करता है।
1998 के अंदर जो सदर बिल क्लिंटन थे उनको ऐवान नुमाइंदगान ने जो है वो मुट्ठी भर किया, यानी कि इम्पीचमेंट किया, लेकिन सेनेट ने उन्हें बरी कर दिया। और इस अमल ने ये जाहिर किया कि कांग्रेस जो है वो सदर की ताकत को इम्पीचमेंट के जरिए चेक कर सकती है। और उसके बाद है जो चेक्स एंड बैलेंस का निज़ाम है, यानी अमरीकी हुकूमत में तो वो थ्री ब्रांचेस के दरमियान जो है वो ताकत के तवाज़ुन को बरकरार रखने के लिए ज़रूरी है। और ये इस बात को यकीनी बनाता है कि कोई एक शाख बहुत ताकतवर ना हो जाए, और जवाबदेही को यकीनी बनाता है और जमहूरी असूलों को भी तहफ़ देता है। सो थ्रू वेरियस मैकेनिज्म ईच ब्रांच कैन चेक द अदर्स फोर्सिंग ऑपरेशन प्रिवेंटिंग अब्यूज ऑफ द पावर। तामन को फ़रोग देती है ये और ताकत की गलत इस्तेमाल को रोकती है। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सेक्शन टू के अंदर कि अ स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल सिस्टम नीड्स अ वेरी स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल इकोनॉमी। प्रूव दिस स्टेटमेंट बाय मेकिंग अ कंपैरेटिव एनालिटिकल आंसर विद रेफरेंस टू चाइना एंड मलेशिया। सियासी निज़ाम के लिए मजबूत सियासी मईशत की ज़रूरत है। चाइना और मलेशिया का अगर हम उसको कंपेयर करें तो सियासी निज़ाम और जो सियासी मईशत है इसके दरमियान जो ताल्लुक है तो वो डिफरेंट कंट्रीज की तरक्की और उसकी स्टेबिलिटी को समझने के लिए बहुत अहम है। तो सियासी मईशत की जो अंडरस्टैंडिंग है पॉलिटिकल इकोनॉमी की, व्हाट इज पॉलिटिकल इकोनॉमी, पॉलिटिकल इकोनॉमी स्टडीज द इंटरेक्शन बिटवीन पॉलिटिक्स एंड इकोनॉमिक्स फोकसिंग ऑन हाउ गवर्नमेंट पॉलिसीज इफेक्ट इकोनॉमिक बिहेवियर एंड आउटकम्स। तो इस तरह से जो यानी कि सियासी मईशत है, सियासी मईशत को हम इस तरह से डिफाइन करेंगे कि सियासी मईशत वो मुताला है जो सियासत और मईशत के दरमियान इंटरेक्शन का जायजा लेता है, खासतौर पर यह कि हुकूमत की जो पॉलिसियाँ हैं उनका इक्तसादी रवैया और नतीज के ऊपर क्या असर होता है। इसकी इम्पोर्टेंस अगर हम देखें तो एक मजबूत सियासी मईशत जो है वो मौसर हुक्मरानी और समाजी इस्तेकाम इक्तसादी तरक्की के लिए बुनियाद देती है। और इस तरह से हम यानी केस स्टडी वन में चाइना की अगर एग्जाम्पल दें पोलिटिकल सिस्टम की, तो जो इसके अंदर चाइना में जो एक जमाती निज़ाम है जिसकी क्यादत चीनी कम्युनिस्ट पार्टी CPC करती है, और उसके बाद स्टेबिलिटी की बात करें तो CPC यानी सियासी जिंदगी के ऊपर सख्त कंट्रोल रखती है जिससे एक मुस्तहकम सियासी माहौल कायम रहता है। इस वक्त चाइना के अंदर जो है वो एक ही जमात है कम्युनिस्ट पार्टी, उसका राज है। और उसके बाद है पॉलिटिकल इकोनॉमी यानी सियासी मईशत। तो 1970 की दहाई के आखिर से चीन ने कमांड मईशत से सोशलिस्ट मार्केट मईशत की तरफ जो है वो मुंतकिल की है, रिजल्टिंग इन अनप्रेसेंटेड इकोनॉमिक ग्रोथ, और जिसके नतीजे में बेमिसाल इक्तसादी तरक्की भी हुई। उसके बाद स्टेट कंट्रोल है, यानी जो हुकूमतें हैं वो हुकूमत जो है वो अहम संतों के ऊपर कंट्रोल बरकरार रखती है जबकि गैर मुल्की सरमायाकारी की ये हौसला अफजाई करती है, और जो रियासत और मार्केट के कोतों के दरमियान तवाजन भी कायम करता है। उसके बाद इन्वेस्टमेंट इन इंफ्रास्ट्रक्चर, तो इंफ्रास्ट्रक्चर में जो भारी सरमायाकारी है वो इक्तसादी सरगर्मियों की हमायत करती है, कौमी पैदावार को भी बढ़ाती है, नेशनल प्रोडक्टिविटी को भी इन्हेंस करती है। अब इम्पैक्ट है पॉलिटिकल सिस्टम के ऊपर लेगिटिमेसी और सोशल स्टेबिलिटी का। तो इक्तसादी जो तरक्की है उसने CPC के जवाब को मजबूत किया, क्योंकि जो शहरी पार्टी है उसको बढ़ती हुई मियार जिंदगी के साथ जोड़ते हैं, और समाजी इस्तेकाम में मजबूत मईशत इतलाफात को कम करती है और हुकूमत को तरक्की के ऊपर तवज्जो देने की इजाज़त देती है। उसके बाद हम यानी कि कंपेयर करें चाइना के पॉलिटिकल स्ट्रक्चर और को मलेशिया के साथ, तो मलेशिया जो है यानी कि इसके मलेशिया का जो सियासी निज़ाम है पॉलिटिकल सिस्टम है वो मलेशिया में जो है वो एक कसीर जहती में इनके मल्टी पार्टी कसीर जमाती जमहूरियत है, लेकिन सियासी इस्तेकाम अक्सर जो करप्शन और नस्ली कशीदगी उसकी वजह से ये चैलेंज होता है। उसके बाद गवर्नेंस इशूज़ भी हैं जहाँ पर यानी सियासी ताकत की जो जदोजहद है और करप्शन के इल्ज़ाम है उसने हुक्मरानी की तासीर के ऊपर काफ़ी असर डाला है। और उसके बाद पॉलिटिकल इकोनॉमी है यानी कि मुआशी जो पॉलिसी है, तो हुकूमत के इकदाम जैसे कि यानी कि नई इक्तसादी पॉलिसियाँ NFP जैसे यानी कि NEP जैसे कौमी पोतरा मलाई कम्युनिटी की इक्तसादी हालत को बेहतर बनाने का उन्होंने हदफ बनाया। और मलेशिया की मईशत ज़्यादा यानी कि डाइवर्स है जिसमें ज़राअत भी है, मैनुफैक्चरिंग भी है, सर्विसेज भी हैं। तो इस तरह से जो यानी कि उसके जो NEP ने भूमि पोतरा कम्युनिटी की इक्तसादी हालत को जब बेहतर बनने का हदफ बनाया, तो लेकिन उसके साथ ही जो पसंदीदगी और नायली है उसकी तनकीद भी की गई, यानी गैर जो उसके बाद जो गैर मुल्की सरमायाकारी है यानी मलेशिया ने गैर मुल्की जो बरहराज सरमायाकारी है उसको अपनी तरफ
यानी अटैक किया, लेकिन उसे चीन की तरह की इकतसादी तरक्की हासिल नहीं हो सकी। और पॉलिटिकल सिस्टम के ऊपर जो इम्पैक्ट पड़ता है वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी क्रिएट होती है। फिर गवर्नेंस के हवाले से चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है, इकतसादी चैलेंजेस जैसे के तरक्की की सुस्त रवैया या इसके अलावा आवामी जो कर्जे हैं उनकी बुलंद सतह या सियासी अदम इस्तेहकाम है और अवामी अदम इत्मीनान की वजह बने। और उसके बाद जो हुकूमती चैलेंजेस है यानी करप्शन के स्कैंडल, सियासी लड़ाई ने अवाम का हुकूमत के ऊपर एतमाद कमज़ोर कर दिया है। तो इस तरह से जो हमने यानी कंपेरेटिवली उसको एनालाइज किया है मलेशिया और चाइना के सिस्टम को, इकोनॉमिक ग्रोथ को वर्सेस पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, तो जो चीन है वो मजबूत सियासी मईशत है, एक जमाती निज़ाम की हमायत करता है जिसकी वजह से इकतसादी जो तरक्की और सियासी इस्तेहकाम और अवामी हमायत में मुंतकिल होती है। उसके बाद मलेशिया है जो इकतसादी उसकी डाइवर्सिफिकेशन है हुकूमती मसाइल और सियासी अदम इस्तेहकाम को ख़त्म करने के लिए काफ़ी नहीं रही, जो ये जाहिर करती है कि हर के सिर्फ मजबूत मईशत एक मजबूत सियासी निज़ाम की जमानत नहीं दे सकती। और उसके बाद रोल ऑफ द गवर्नेंस यानी सी पैक इफेक्टिव गवर्नेंस इन एबिलिटी टू अडॉप्ट इकोनॉमिक पॉलिसीज हैव बीन क्रूशियल फॉर मेंटेनिंग सोशल ऑर्डर एंड स्टेबिलिटी। सी पी सी के जो मौसर हुक्मरानी और इकतसादी पॉलिसियाँ उनमें जो है वो फ्लैक्सीबल होने की सलाहियत ने समाजी नज़म व ज़ब्त को बरकरार रखने के लिए अहमियत रखी है। और जो मलेशिया है, मलेशिया यानी गैर मुस्तकिल हुक्मरानी और सियासी इख्तलाफात ने मलेशिया के सियासी निज़ाम की मौसरियत को भी मुतासर किया डिस्पाइट अ रिलेटिवली डाइवर्सिफाइड इकॉनमी, और हालांकि इसकी मईशत निस्बतन यानी वह डाइवर्सिफाइड है। तो चाइना और मलेशिया का जो हमने यानी कि उसको कंपेरिजन किया तो ये जाहिर करता है कि मजबूत जो सियासी मईशत है वो एक मजबूत सियासी निज़ाम के लिए ज़रूरी है, जिस जो कि हमारे क्वेश्चन में भी पूछा गया था। तो चाइना की मौसर हुक्मरानी और तेज़ इकतसादी तरक्की ने इसके सियासी जो इसका स्ट्रक्चर है उसको मुतासर किया है, और इस जो सियासी स्ट्रक्चर है उसके जवाब को भी मजबूत किया है। और इसके बरस जो मलेशिया के यानी कि चैलेंजेस हैं तो ये वाजे करते हैं कि जो है वो बगैर मजबूत हुक्मरानी और इकतसादी इस्तेहकाम के सियासी निज़ाम अंदरूनी नज़म व ज़ब्त और अवामी एतमाद को बरकरार रखने में मुश्किल का सामना कर सकता है। सो स्ट्रॉन्ग पोलिटिकल इकॉनमी नॉट ओनली सपोर्ट्स इकोनॉमिक ग्रोथ बट ऑल्सो इनहेंस पोलिटिकल लेगिटिमेसी एंड स्टेबिलिटी। तो जो मईशत है यानी एक मजबूत सियासी मईशत न सिर्फ इकतसादी तरक्की की हमायत करती है बल्कि सियासी जवाब और इस्तेहकाम को भी बढ़ाती है। सो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि डिस्कस द मेजर इशूज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल मेकिंग प्रोसेस इन पाकिस्तान 1956, 1962 एंड 1973। यानी पाकिस्तान में आयन साजी के अमल के जो बड़े मसाइल हैं उनको हमने डिस्कस करना है। तो पाकिस्तान में जो आयन साजी का अमल है वो 1947 में मुल्क की आज़ादी के बाद से मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना करता रहा, क्योंकि पाकिस्तान जब बना तो क़यादत की कमी थी, पाकिस्तान के अंदर लीडरशिप नहीं थी, तो इसी वजह से जो है वो आयन के बनने में काफ़ी ताखीर हो गई। पाकिस्तान को बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ा, क्योंकि जब पाकिस्तान बना तो भारत से बहुत से जो मुसलमान थे वो लाखों यानी पनाह गजीन जो है वो हिजरत करके पाकिस्तान आ गए थे, और पाकिस्तान की मईशत उस वक्त कमज़ोर थी। पाकिस्तान के मईशत पर उन पनाह गजीनों की वजह से बहुत ज़्यादा असर पड़ा, और इसी वजह से पाकिस्तान के आयन बनाने में ताखीर हो गई। और फिर जो पाकिस्तान का पहला आयन बना वो 1956 के अंदर बना, फिर 1962 में बना, और फिर 1973 के अंदर बना। तो हम इनके जो है वो इन तमाम आयन को देखेंगे, और जो 1956 का कॉन्स्टिट्यूशन का आयन है अगर हम उसके बैकग्राउंड का जायज़ा लेते हैं तो 1956 का आयन जो था वो पाकिस्तान का पहला आयन था जो 23 मार्च 1956 को अपनाया गया था, और एक तवील सियासी अदम इस्तेहकाम के बाद यह आया था। और इसका मकसद था कि 1935 के भारतीय हुकूमत के एक्ट को तब्दील करना जो आज के तौर पर फ्रेमवर्क के तौर पर इस्तेमाल हो रहा था। मेजर इश्यूज थे इसके अंदर फेडरल स्ट्रक्चर के हवाले से, यानी 1956 के आइन ने एक वफाकी स्ट्रक्चर कायम किया लेकिन मरकजी और सूबाई हुकूमतों के इख्तियारात जो थे वो उनकी वजाहत में चैलेंजेस का उनको सामना करना पड़ा। तो मशरकी और मगरबी पाकिस्तान यानी कि बांग्लादेश और पाकिस्तान के दरमियान जो इख्तियारात का तवाज़ुन है वो मुतनाज़ रहा, क्योंकि मशरकी पाकिस्तान ने खुद को नज़रअंदाज महसूस किया। फिर दूसरी जो मेजर इशू था वो लैंग्वेज जैसी पे उठा, यानी कौमी ज़बान का जो सवाल था वो काफ़ी अहम था, और उर्दू को कौमी ज़बान कहा गया फिर, जिससे मशरकी पाकिस्तान में डिस स्पेसिफिकेशन पैदा हुई, और फिर जहाँ यानी बंगाली ज़बान बोलने वाले ज़्यादा थे और ये ज़बान का मसला लगाई तनाव का बायस भी बना। उसके बाद पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है,
56 का आईन एक मुस्तहकम एक स्टेबल सियासी माहौल फराम नहीं कर सकता। हुकूमत में बार बार तब्दीलियाँ और इसके अलावा जो पॉलिटिकल इनफाइटिंग थी तो वो इसकी नाकामी की वजह बना। फिर कॉन्स्टिट्यूशन जो है 1958 में जो मंसूख कर दिया गया था अक्टूबर 1958 में, और जिसके नतीजे में फिर माशाल्लाह नाफिज हुआ था। फिर 1962 का आइन बना, तो ये 1 मार्च 1962 को सदर अयूब खान के जरिए नाफिज किया गया था जो एक फौजी बगावत के बाद आया था। तो उसका मकसद जो था वो एक सदारती निज़ाम हुकूमत कायम करना था। अब इसके अंदर जो मेजर इशूज थे, कॉन्सनट्रेशन ऑफ द पावर यानी इख्तियार का इरतकाल, तो 1962 के आइन को यानी कि आइन ने इख्तियार को सदारत में जो है वो मरतकज कर दिया, जिससे कानून साज इदारे का किरदार जो है वो कमज़ोर हो गया। फिर डिसेंट्रलाइजेशन लीड टू कंसर्न्स अबाउट अथॉरिटाइजेशन एंड लिमिटेड डेमोक्रेटिक पार्टिसिपेशन, तो इस मरकजियत ने खुद मुख्तारी और जमहूरी शिरकत की महदूदियत के बारे में तशवीश पैदा की। नेक्स्ट जो है हम इशू देखते हैं लैक ऑफ द पॉलिटिकल फ्रीडम यानी सियासी आज़ादी की कमी थी। तो आइन ने सियासी जमातों के ऊपर पाबंदी आयद की और सियासी सरगर्मियों के ऊपर भी लिमिटेशन लगा दी, जिससे इख्तलाफात और मुखालफात को दबाया गया। तो इस दबाव ने मुख्तलिफ सियासी ग्रुपों में वसी पैमाने पर डिस्पेसिफिकेशन पैदा की। इसके बाद इशू था रीजनल डिसकॉन्टेंट का, इलाकाई बेचैनी का। मशरकी पाकिस्तान नए निज़ाम के तहत अब भी नज़रअंदाज महसूस करता रहा, क्योंकि मरकजी पॉलिसियों ने अक्सर मगरबी पाकिस्तान को जो है वो तरजीह दी थी। तो इसमें जो मरकजी हुकूमत की जो थी यानी मशरकी पाकिस्तान के इक्तसादी और सियासी खदशात को हल करने में नाकामी ने खुद मुख्तारी के मतालबात को बढ़ाया। उसके बाद 1973 के आइन के बैकग्राउंड देखते हैं। 1973 का आइन 10 मार्च 1973 को मंजूर किया गया था, और ये पाकिस्तान का मौजूदा आइन है। तो ये जो मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी के बाद इसको बनाया गया था, और एक ज़्यादा एक कॉम्प्रिहेंसिव सियासी स्ट्रक्चर तख्लीक करने का ये मकसद रखता था। अब मेजर इशूज इसमें थे फेडरलिज्म एंड ऑटोनमी। 1973 के आइन ने एक वफाकी ढांचा कायम किया, जिसके अंदर मरकज और सूबों के दरमियान इख्तियारात की वजाहत की गई, और सूबाई खुद मुख्तारी और जो वसाइल की तकसीम है उसके बारे में मसाइल अब भी मतनाजा रहे हैं। उसके बाद है इस्लामिक प्रोविजन। 1973 के आइन ने इस्लाम को रियासती मजहब करार दिया और इस्लामी कवानीन के लिए दफात शामिल कर ली, जिससे सियासत में मजहब के किरदार के ऊपर बहस हुई। फिर जो इस्लामी दफात के मुतलक तशरीहात, उन्होंने सेकुलर और मजहबी ग्रुपों के दरमियान जो है वो तनाव को बढ़ा दिया। उसके बाद है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, सियासी इस्तेहकाम। तो 1973 का जो आइन है वो एक जमहूरी स्ट्रक्चर देता है, लेकिन पाकिस्तान ने जो है वो बाद में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, फौजी मदाखलत और जमहूरी हुक्मरानी के चैलेंजेस का सामना किया, और सियासी हरीफों और जो करप्ट हैं उन्होंने आइन के मौसर नफाज के अंदर रुकावट डाली। तो उसके बाद जो है जो कॉन्स्टिट्यूशनल मेकिंग प्रोसेस है इन पाकिस्तान हैज बीन फ्रॉट विद चैलेंजेस। पाकिस्तान में जो आइन साजी का अमल है वो चैलेंज से भरा हुआ है। 1956 1962 1973 अपने वक्त के सियासी और समाजी हकीकतों को मद्देनजर रखता है, लेकिन इख्तियारात का जो तवाजन है और इसके साथ अलग इख्तलाफात हैं, सियासत में मजहब का किरदार है, तो ये इस तरह के मसाइल अब मतनाज़ा रहे हैं। तो ये जो चैलेंजेस हैं आज भी पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे और आइनी तरक्की के ऊपर असर अंदाज होते हैं। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि व्हाट आर द मेजर ऑब्स्टेकल्स टू द प्रोसेस ऑफ द नेशनल इंटीग्रेशन इन कंटेम्पररी पाकिस्तान, सजेस्ट रेमेडीज फॉर सक्सेस ऑफ द प्रोसेस। पाकिस्तान में जो कौमी इतिहाद के अमल में जो रुकावटें और कामयाबियाँ उनके लिए जो तजवीज करद हल है, वो कौमी इतिहाद किसी भी मुल्क के इस्तेकाम को, जहजहती को, तरक्की के लिए बहुत अहम है। तो पाकिस्तान के अंदर जो मौजूदा यानी दौर है उसमें कई रुकावटें हैं, जिसमें अमल में रुकावट बन रही है, जो ये बेस इन चैलेंजेस को हाईलाइट करके कौमी इतिहाद को बेहतर बनाने के लिए हल भी देती है। अब मेजर ऑब्स्टेकल्स की बात करें तो नेशनल इंटीग्रेशन की यानी कौमी इतिहाद के अमल में बड़ी रुकावटें जो हैं वो नस्ली और लसानी डाइवर्सिफिकेशन है। तो पाकिस्तान के अंदर कई नस्ली ग्रोह मौजूद हैं, जैसे कि पंजाबी है, बलोच हैं, पश्तूनस हैं और मुहाजिर हैं। तो ये जो इम्पेक्ट है यानी डाइवर्सिटी है, ये अक्सर इलाकों यानी कौम परस्ती का बायस बनता है, जहाँ लोग अपनी जो है नस्ली शनाख्त को कौमी शनाख्त के ऊपर जो है वो तरजीह देते हैं, और जिससे तकसीम फिर पैदा हो जाती है। उसके बाद है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी यानी सियासी अदम इस्तेकाम। तो हुकूमत में बार बार तब्दीलियों और फौजी मदाखलत और सियासी अदम इस्तेकाम ने पाकिस्तान को मुतासर किया। सियासी अदम इस्तेकाम और अवाम के इदारों पर एतमाद को कमज़ोर करता है, जिससे एक मुश्तरक कौमी एजेंडा फरोग देना मुश्किल हो जाता है।
उसके बाद इकोनॉमिक डिस्पॉर्टीज हैं, यानी के जो इकतसादी अदम तवाजन है, तो सूबों के दरमियान जो इकतसादी अदम मसावत हैं वो तनाव पैदा करती हैं। तो सम रीजन्स आर मोर डेवलप्ड देन अदर्स लीडिंग टू ग्रेवनेसेस, यानी कुछ इलाके दूसरों से ज़्यादा तरक्की याफ्ता हैं जिसकी वजह से शिकवे जो हैं वो जन्म लेते हैं, शिकायत जन्म लेते हैं, जिस तरह से पाकिस्तान का बलोचिस्तान का सूबा है। और उसके बाद है अदम तवाजन, अदम तवाजन के असरात क्या होते हैं। अदम तवाजन जो है वो उसकी वजह से तरक्की याफ्ता और कम तरक्की याफ्ता इलाकों के दरमियान जो है वो नाराज़गी यानी आ जाती है और नज़रअंदाज किए जाने का एहसास पैदा होता है, जो कौमी इत्तेहाद को भी मुतासर करता है। उसके बाद रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म है, यानी जो मजहबी शिदत पसंदी है, मजहबी शिदत पसंदी और जो फिरका वराना तशद्दुद है उसमें इजाफे ने मुआशरे को मुतासर करार दिया है, कर दिया है। और उसका असर क्या है कि यह शिदत पसंदी मुख्तलिफ जो मजहबी गिरोह उनके दरमियान अदम एतमाद को बढ़ाती है और एक अहम जो है एक अहम अंग कौमी शनाख्त के ख्याल को भी कमज़ोर करती है। देन लैक ऑफ द एजुकेशनल यूनिटी, द एजुकेशन सिस्टम इन पाकिस्तान इज फ्रेगमेंटेड विद डिफरेंसेस इन करिकुला अक्रॉस प्रोविंसेस। तो जो पाकिस्तान के अंदर तालीमी निज़ाम है वो टूट फूट का शिकार है और सूबों में निसाब में इख्तलाफात हैं। तालीमी निज़ाम की कमी जो है वो कौमी शनाख्त को मुस्तहकम करने में नाकाम रहती है, जिसकी वजह से मिसअंडरस्टैंडिंग और जो है वो तासुबात वगैरह पैदा होते हैं। अब जो कौमी इत्तेहाद है उसकी कामयाबी के लिए कुछ तजवीज़ करदा हल है, यानी कि शेयर्ड नेशनल आइडेंटिटी को प्रमोट करना, कौमी जो कंपेन्स हैं उनका आगाज़ करें जो मुख्तलिफ नस्ली डाइवर्सिफिकेशन का एहतराम करते हुए पाकिस्तानी शनाख्त की अहमियत को उजागर करें। उसके नतीजा क्या है कि पाकिस्तानी होने पर फ़ख्र को बढ़ाने से मुख्तलिफ गिरोहों के दरमियान इत्तेहाद को फ़रोग मिल सकता है। उसके बाद इसके अंदर स्ट्रेंथन पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन, यानी सियासी इदारों को मुस्तहकम करना, तो ऐसे मुस्तहकम और ट्रांसपेरेंट इदारे कायम करें जो तमाम इलाकों और कम्युनिटीज़ की शमूलियत की हौसला अफजाई करें। और उसके बाद इसमें यह है कि एक मजबूत सियासी जो ढांचा होता है वो एतमाद को बढ़ा सकता है और मुख्तलिफ ग्रुपों के दरमियान तावन की सहूलत भी फराहम कर सकता है। देन एड्रेसिंग इकोनॉमिक डिस्पॉर्टीज, और इस जो तरक्याती प्रोग्राम्स हैं वो नाफिज करने चाहिए और सूबों के दरमियान इक्तसादी अदम मसावात को कम करने के ऊपर तवज्जो दी जानी चाहिए, खासतौर पर कम तरक्की याफ्ता इलाकों में बेसिक स्ट्रक्चर और रोज़गार तख्लीक करने के ऊपर। तो उसके बाद है इकोनॉमिक डिवेलपमेंट, जो इक्तसादी तरक्की जो है वो शिकवे काम कर सकती है और तमाम शहरियों के लिए वाबस्तगी का एहसास भी पैदा कर सकती है। तो कंपेयरिंग रिलीजन एक्सट्रीमिज्म, मजहबी शिदत पसंदी का मुकाबला करें, तो बेला जो मजहब डायलॉग्स हैं और कम्युनिटी प्रोग्राम्स हैं उनको फ़रोग दें जो मुख्तलिफ मजहबी ग्रुहों के दरमियान बर्दाश्त और समझ बूझ को बढ़ाएं। और इसके अलावा इसके अंदर क्या होता है, फिरका जो है वो तशद्दुद को कम करने और एक ज़्यादा जो शमूलियती मुआशरा है वो बनाने में मदद कर सकता है। देन रिफॉर्मिंग द एजुकेशन सिस्टम, यानी अपने तालीमी निज़ाम को बेहतर बनाना, अपने रिफॉर्म्स करना, एक मियारी कौमी यानी कि निसाब बनाया जाए जो इलाकाई तारीख और ज़बानों को जो है वो शामिल करे, जहाँ कौमी शनाख्त को भी फ़रोग मिले। कोहेसिव एजुकेशन सिस्टम कैन हेल्प इंस्टिल शेयर्ड वैल्यूज एंड रिड्यूस प्रेजुडिसेस अमंग डिफरेंट ग्रुप्स। ये चैलेंजेस का सामना करके पाकिस्तान एक ज़्यादा अमंग और मुतहद मुआशरे की तरफ बढ़ सकता है, जो अपने डाइवर्सिफाइड पॉपुलेशन के दरमियान वाबस्तगी और तामन का एहसास पैदा करता है। और नेक्स्ट जो है हमारा क्वेश्चन है कि राइट डाउन द मेजर डिटरमिनेंट्स ऑफ द फॉरेन पॉलिसी ऑफ द पाकिस्तान, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के अहम अवामिल बताने हैं। जो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी है वो मुख्तलिफ यानी दाखिली इंटरनल और एक्सटर्नल फैक्टर से मुतासिर होती है और इन अवामिल को समझना यह समझने में मदद करता है कि पाकिस्तान अपने बैन अक्वामी तालुकात को कैसे निभाता है। सो हम देखते हैं कि पाकिस्तान के जो खारजा पॉलिसी के अहम अवामिल हैं उसके अंदर हिस्ट्रिकल कॉन्टेक्स्ट देखें तो इसमें पार्टीशन और इंडिपेंडेंस है, यानी तकसीम और आज़ादी है, और 1947 में बरतानवी हिंदुस्तान की तकसीम ने पाकिस्तान की तख्लीक की और इसके साथ बड़ी सतह के ऊपर फिरका वराना तशद्दुद हुआ। देन इम्पैक्ट द हिस्ट्रिकल इवेंट्स सेट द टोन फॉर पाकिस्तान एंड वाज मार्क्ड बाय सिग्निफिकेंट कम्युनल वायलेंस एंड पार्टिकुलरली विद इंडिया। हिस्ट्रिकल इवेंट्स सेट द टोन फॉर पाकिस्तान फॉरेन रिलेशंस पार्टिकुलरली विद इंडिया leading to ongoing conflicts and territorial disputes especially over Kashmir. तो इसके इसमें जो यानी कि 1947 के अंदर जो बरतानवी हिंदुस्तान की तकसीम ने पाकिस्तान की तख्लीक की थी, तो ये तारीखी जो वाक़ था ये पाकिस्तान के खारजा ताल्लुकात के लिए एक बुनियाद देता है, खासतौर पर भारत के साथ, जिसकी वजह से कश्मीरी तनाज़ात और जारी जो तसादम है वो पैदा होते हैं।
और देन हम देखते हैं कि कोल्ड वार के डायनेमिक्स क्या होते हैं, सर्द जंग के क्या हरकत होती है। सर्द जंग के दौरान पाकिस्तान ने इंडिया के इन्फ्लुएंस का मुकाबला करने के लिए अमेरिका के साथ इतिहाद किया। अब इसका इम्पैक्ट क्या पड़ा, इस इतिहाद ने पाकिस्तान को अमेरिका की जानिब से फौजी और इकतसादी इमदाद दी, जिसने इसकी खाजा पॉलिसी और फौजी मतमले को मुतासर किया। देन जियो पोलिटिकल लोकेशन है पाकिस्तान की स्ट्रेटजिक पोजिशन, पाकिस्तान अपने स्ट्रेटजिक पोजिशन की वजह से बहुत अहम है, खासतौर पर तजारत के हवाले से साउथ एशिया, सेंट्रल एशिया, मिडल जो है वो ईस्ट के मुकाबले में। तो जो पाकिस्तान की जियोग्राफिकल लोकेशन है यानी कि उसका महल वकूल से इलाका सियासत में एक अहम प्लेयर बना देता है, एंड की अलाउ फॉर मेजर पावर्स इन्फ्लुएंसिंग इट्स फॉरेन पॉलिसी डिसीजंस। और इसके साथ साथ जो उसके हमसाय ममालिक हैं और पाकिस्तान के हमसाय ममालिक के साथ जो ताल्लुकात हासिल कर इंडिया अफगानिस्तान इसकी खाजा पॉलिसी को नुमाया तौर पर बनाते हैं, तश्कील देते हैं। और उसके बाद जो है भारत के साथ जो तनाजात हैं, अफगानिस्तान के बारे में जो फारसी खदशात हैं, वो पाकिस्तान को चाइना और अमेरिका के साथ इतिहाद कायम करने की तरफ रागब भी करते हैं। और उसके बाद जो इसके अंदर नेशनल सिक्योरिटी कंसर्न है, डिफेंस एंड मिलिट्री है यानी दिफा और फौज है, तो पाकिस्तान की जो फौज है और इसकी खारजा पॉलिसी है इसमें बहुत अहम किरदार अदा करती है, खासतौर पर बुनियादी तौर पर जो कौमी सलामती है इसके ऊपर इसकी तवज्जो होती है। और इसका असर क्या होता है कि भारत से महसूस होने वाले खतरे ने पाकिस्तान को फौजी इतिहाद और दिफाई हिकमत अमली को तरजीह देने पर मजबूर किया, जिसके अंदर जोहरी रुकावटें भी शामिल हैं। और उसके बाद है काउंटर टेररिज्म यानी इंसदादी दहशतगर्दी, पाकिस्तान को दहशतगर्दी से मुतलक इंटरनल और एक्सटर्नल चैलेंजेस का सामना है। इसका असर क्या है कि दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ाई के लिए अमेरिका और दीगर इलाकाई ममालिक के साथ ताल्लुकात मुतासर होते हैं, जो फौजी तामन को इंटेलिजेंस चैनल के मर्दों को भी तश्कील करता है। उसके बाद है इकोनॉमिक फैक्टर्स, इकोनॉमिक जो डेवलपमेंट है, इकतसादी तरक्की जो है, इकतसादी जो इस्तेकाम है और तरक्की पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के लिए अहम है, यानी जो गैर मुल्क इमदाद है, तजारती ताल्लुकात हैं और अपॉर्चुनिटीज़ हैं, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो इन्फ्लुएंस करते हैं डिप्लोमेटिक रिलेशंस के ऊपर, खासतौर पर चाइना और गल्फ स्टेट्स के साथ। उसके बाद जो है वो एनर्जी की नीड की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान का जो तवानाई का बहरान है उसके खारजी ताल्लुकात को मुतासर करता है, वो खासतौर पर तवानाई से जो भरपूर ममालिक हैं उनके साथ, और जो है तवानाई की फरहमी को महफूज करना, ईरान और चाइना जैसे ममालिक के साथ जो है वो कंट्रीब्यूशन को भी कायम करना है, और जो तवानाई के मर्दों और तजारत को भी मुतासर करता है। उसके बाद है डोमेस्टिक पॉलिटिक्स यानी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, जो इंटरनल जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है तो ये जो है खाजा पॉलिसी को मुतासर करता है, और एक जो मुस्तकम हुकूमत है, एक स्टेबल गवर्नमेंट है, वो हुकूमत ज़्यादातर मुस्तकिल और स्ट्रेटजिक खारजा ताल्लुकात कायम करने का इम्कान भी रखती है। वाइल पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कैन लीड टू अब्रप्ट पॉलिसी चेंजेस, सो सियासी अदम इस्तेकाम जो है वह अचानक पॉलिसी तब्दीलियों का सबब बन सकता है। और नेक्स्ट हम बात करते हैं पब्लिक ओपिनियन की, तो जो पाकिस्तानी आवाम है उनकी खारजा अमूर के बारे में जो आरा है वो पॉलिसी साजियों को मुतासर कर सकती हैं। तो अक्सर जो है वो इंडिया और अमेरिका के साथ ताल्लुकात जैसे मसाइल के पर अवामी जज्बात गौर करते हैं जब वो खारजा पॉलिसी बनाते हैं। तो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी जो है वो मुख्तलिफ तारीखी, जुग्राफियाई, हिफाजती, इक्तसादी और दाखिली फैक्टर्स के पेचीदा ट्रैक्शन से मुतासर है, और इस जो है वो इन डिटर्मिनेंट्स को इतने अवामिल को समझना ज़रूरी है कि पाकिस्तान बैन अवी बरदरी के साथ कैसे वाबस्ता होता है और अपने कौमी मफादात को कैसे पूरा करता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि डिस्कस द फीचर्स ऑफ टर्किश मॉडल ऑफ द डेमोक्रेसी कीपिंग द डिस्टिंग्विश्ड पोजीशन ऑफ द आर्म फोर्सेस इन टर्किश पॉलिटिक्स। तो तुर्क जमहूरियत का मॉडल और जो मुसलह अफवाज का किरदार है, अगर हम उसका जायजा लें तो तुर्क जमहूरियत का जो मॉडल है वो अपनी तारीखी, अपनी सकाफती और अपनी जो पोलिटिकल कॉन्टेक्स्ट है इसमें काफ़ी एक अलग खसूसियात रखता है, यूनिक करेक्टरिस्टिक्स रखता है। और इस मॉडल का जो अहम पहलू है वो तुर्की की सियासत में मुसलह अफवाज की यानी कि एक अलग पोजिशन है। सो हिस्ट्रिकल कॉन्टेक्स्ट है सेकुलरिज्म यानी तुर्किया की जो जमहूरिया है की बुनियाद है वो 1923 में मुस्तफ़ा कमाल अतातर्क के ज़ेर क़यादत रखी गई थी, और जिसमें जो सेकुलरिज्म है वो एक उसको एक बुनियादी असूल के तौर पर अपनाया गया था। तो मज़हब और रियासत की इस अलहदगी ने तुर्क जमहूरियत की अहम खसूसियात को भी बनाया जो सियासी और तालीमी और लीगल सिस्टम को मुतासर करता है। और मिलिट्री इन्फ्लुएंस है यानी फौज ने तुर्क सियासत में अहम किरदार अदा किया है, खासतौर पर सियासी अदम इस्तेकाम के दौर में मदाखलत की है,
यानी 1960 में, 1971 में, 1980 में जो है वो फौजी बगावतें हुई, तो उन्होंने इस ख्याल को मजबूत किया कि मुसलह अफवाज जो है वो सेकुलर जमहूरियत जमहूरियत की मुहाफिज है, यानी ये सेकुलर जमहूरियत की मुहाफिज के तौर पर यानी कि वो किरदार अदा करेगी। फौज की तरफ से जब बगावत की जाती थी तो ये जवाब पेश किया जाता था। देन फीचर्स ऑफ द तुर्किश मॉडल ऑफ द डेमोक्रेसी, तो इसमें ताकतवर एग्जेक्टिव है, स्ट्रॉन्ग एग्जेक्टिव पावर, यानी कि तुर्की में जो सदारती निज़ाम है जहाँ सदर को हुकूमत पर काफ़ी इख्तियार हासिल होते हैं, इसका इम्पेक्ट क्या है, इस ताकत के इर्तकाज़ की वजह से जो फैसला कौन हुक्मरानी है वो हो सकते हैं, लेकिन उस आमरियत का भी खर्चा बढ़ता है। और उसके बाद मल्टी पार्टी सिस्टम है तुर्की के अंदर, यानी मल्टी पार्टी सिस्टम है, और जो कि पोलिटिकल पार्टीज़ को इलेक्शन के अंदर भी यानी कि पार्टिसिपेट करवाते हैं, इंतखाबात में हिस्सा लेती हैं मुख्तलिफ सियासी जमातें। तो ये जो निज़ाम है वो सियासी जो डाइवर्सिफिकेशन है उसको प्रमोट करता है, और जो टूट फूट और इतिहाद की हुकूमतों के वजह भी बन सकता है। और सिविल सोसाइटी का क्या रोल होता है, सिविल सोसाइटी की तंजीमें जो हैं वो जमहूरी असलाहत और इंसानी हकूक के लिए उसकी वकालत के लिए अहम किरदार अदा करती हैं। इसका इम्पेक्ट क्या है कि एक्टिविज़म और जो सिविल सोसाइटी मूवमेंट्स हैं, कंट्रीब्यूशंस हैं, वो तहरीकें सियासी डिबेट्स के जो है उसमें हिस्सा लेती हैं और हुकूमत को अकाउंटेबल भी रखती हैं। और इसके अलावा जो इसमें मीडिया की आज़ादी है, तो अब तुर्की के अंदर जो मीडिया की यानी कि डाइवर्स लैंडस्केप है, और मीडिया की आज़ादी जो है एक मतनाज़ा मौजू रही है, और गवर्नमेंट के जो कंट्रोल है और सेंसरशिप उसने आज़ाद इजहार राय को महदूद किया है जो जमहूरी अमल को भी मुतासर करता है। तो पोजीशन जो क्या है मुसलह अफवाज की, यानी कि जो एक अलग हसियत है उनकी, सेकुलरिज्म के मुहाफिज के तौर पर हैं, फौज ने अपने आप को अतातर के कायम करदा सेकुलर असूलों के मुहाफिज के तौर पर पेश किया। और इसके असरात क्या हुए कि यह किरदार अक्सर फौजी मदाखलत की सूरत में जाहिर होता है जब हुकूमत को सेकुलरिज्म के खतरे में समझा जाता है। और उसके बाद पॉलिटिकल इंटरवेंशन हैं, यानी कि फौज ने जो है वो तारीख में सियासी मदाखलत की है ताकि नज्म व नज़्म को बहाल किया जा सके और रियासत की हिफाजत की जा सके। लेकिन इसके असरात क्या हुआ कि ये मदाखलतें इस्तेहकाम के लिए तो की जाती थी, लेकिन शहरी हुकूमत और जमहूरी अमल को ये कमज़ोर करती रही। रिसेंट जो चेंजेस आए रिसेंट ईयर्स के अंदर, शहरी हुकूमत ने सियासत में फौज के इन्फ्लुएंस को कम करने की कोशिश की है। मीन 2016 में फौज की तरफ से एक बार फिर बगावत की गई थी तुर्की में, लेकिन तुर्की की आवाम ने फौज की बगावत को नाकाम बना दिया, और जो यानी कि काफ़ी सिविल इदारों के फौज को महतात बना दिया, और बहुत सारे जो इख्तियार थे वो भी फौज से वापस ले लिए। तो जमहूरियत की तरफ बढ़ने के लिए जाने वाले जो असलाहत हैं हुकूमत और फौज के दरमियान वो कशीदगी पैदा की उन्होंने, जिससे जो रवायती ताकत है उसके तवाजन में भी तब्दीली आई है। तो तुर्क जमहूरियत का जो मॉडल है सेकुलरिज्म, ताकतवर एग्जेक्टिव, कसीर जमाती निज़ाम का, मीडिया के यानी कि चैलेंजेस का, और सरगर्म सिविल सोसाइटी की, ये काफ़ी खसूसियात रखता है। तो मुसलह अफवाज की जो एक अलग पोजीशन है तारीखी तौर पर तुर्क सियासत को वो एक शेप देती है। तो जो सेकुलरिज्म के मुहाफिज और सियासी एक्टर्स हैं वो दोनों की यह हैसियत बरकरार रखती है, यानी कि मुसलह अफवाज की मुमताज़ हैसियत जो है वो तारीखी तौर पर तुर्क सियासत को भी एक यानी कि तश्कील उसकी करती है। तो जैसे जैसे जो है वो तुर्की अपनी जमहूरी तरक्की के राह के ऊपर गामजन है, तो इसमें जो फौज और शहरी हुकूमत उसके दरमियान ताल्लुकात उसके सियासी मंजरनामे में एक अहम एक क्रिटिकल फैक्टर रहेंगे। सो इन टॉपिक्स के रिगार्डिंग अगर कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग अवर वीडियो। इफ यू लाइक अवर वीडियो देन लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब अवर चैनल।